दोस्तों, अगर आप मछली पालन कर रहे हैं तो आपको कीमा मशीन की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है। जो किसान भाई पंगेसियस, मागुर, रूपचंद मछली का पालन कर रहे हैं और मीट माइनर मशीन की ज़रूरत है, तो बिना कीमा मशीन के वो सफल नहीं हो सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, एडवांस हाईटेक किसान परिवार लाया है भारत का सर्वश्रेष्ठ कीमा मेकिंग मशीन। आप देख रहे होंगे 1 सेकंड में ही ये खड़े मुर्गे को 1 सेकंड से भी कम समय लग रहा है कीमा करके निकाल दे रहा है। अगर आप चाहते हैं कि आपको भी ये मशीन प्राप्त हो तो जो नंबर स्क्रीन बॉक्स पे चल रहा है इस नंबर पर कांटेक्ट करें और भारत के सर्वश्रेष्ठ कीमा मशीन को प्राप्त करें।